ये तीनों जन कश्मीर घूमने के लिए गए थे और जो मेरे देवर है उनको गोली लगी हुई है मेरे पापा को मेरे सामने तीन गोलियां मारी है सर जो मेरे देवर है उनके बारे में अभी वहाँ हमको कोई खबर नहीं आई है धर्म पूछ के ही मारी ना आप हो क्या हुँ, हुँ, नहीं होना तुम दो, आप लोगों ने बोटी को सर पे चढ़ा के रखा आजान पढ़ो नहीं आ रहा है अगान पढ़ो गोली मार आक्रोश है कुटुम्बियन का कुटुंबातील प्रमुख व्यक्ति संतोष जगदाण हे कुटुंबियांसोबत काश्मीरमध्ये फिरायला गेले होते परंतु आता ते कधीही घरी परतू शकणार नाहीत कारण अतिरेक्यांनी केलेल्या गोळीबारात संतोष जगदाळेंचा मृत्यू झालाय जगदाळेंना मुलीसमोर तीन गोळ्या घातल्या गेल्या आपला दीर सुखरूप घरी परत येईल या, या पोटी संतोष जगदाळेंची वहिनी जमुना जगदाळे या केंद्रीय मंत्री मुरलीधर मोहोळ यांच्या कार्यालयात येऊन रडतायत संतोष जगदाळे और उनकी वाइफ प्रगति जगडाले उनकी बेटी आशावारी जगडाले ये तीनों जन कश्मीर घूमने के लिए गए थे और जो मेरे देवर है उनको गोली लगी हुई है और बाकी लेडीज सेफ है ऐसा आया है न्यूज में मगर एक्चुअली मेरा उनसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है इसलिए मैं कुछ अभी बता नहीं पा रही लेडीज का तो सेफ है उनको थोड़ा सा जो कुछ हुआ है वो सेफ है मगर जो मेरे है। उनके बारे में अभी उहां से ही हमको कोई खबर नहीं नहीं आई है इसलिए मैं आगे का कुछ बता कशी घडली घटना आले गोळीबार कसा झाला मुलीला विचारलं जी त्यांच्या सोबत पहलगाम मध्ये होती त्यावेळी थरार सांगताना असा वरी जगदळे ढसा ढसा राहला पहले फायरिंग स्टार्ट हुई तो लोग जब भागना शुरू किए तो हमें पता चला कि लोग आ रहे हैं ऊपर से गोली लेके हाथ में क्या किसी लोकल लोगों को भी उन्होंने उन्होंने गोली मारी क्या किसी लोकल लोकल लोगों लोगों को भी लोकल लोगों को भी कुछ... नहीं जो मुस्लिम नहीं है जो हिंदू है उनको ही गोली मारी है और धर्म पूछ कर गोलियां मारी उन्होंने धर्म पूछ के ही मारी ना आप मुस्लिम हो क्या नहीं होना हिंदू हो आप लोगों ने बूढ़ी को सर पे चढ़ा के रखा अजान पढ़ो नहीं आ रहा है अजान पढ़ो हम गोली मार मेरे पापा को मेरे सामने तीन गोलियां मारी है सर पापा के बारे में आपको कुछ पता चला है वो कैसे है क्या तबीयत है उनकी कुछ पता नहीं चला ना इससे ज्यादा आपको कोई अपडेट नहीं दे सकती थैंक यू सो मच हल्ला झाल्यानंतर प्रशासनाने मृत्युमुखी पडलेल्या पर्यटकांची यादी जाहीर केली त्यामध्ये संतोष जगदाळे यांचं देखील नाव आहे आपल्या डोळ्यांदेखत वडिलांवर गोळ्या घातल्या गेल्या आता घरातला करता धरता व्यक्ती अतिरेक्यांनी मारल्याने जगदाळे कुटुंबियांचं कधीही भरून न निघणारं नुकसान झालंय